चलिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अ, अच्छा, मरमर दो तरह के होते हैं, सिस्टोलिक और डायस्टोलिक। ठीक है। अच्छा, एओर्टिक स्टेनोसिस, माइट्रल रिगर्जिटेशन, माइट्रल प्रोलैप्स और वीएसटी। S1 और S2 का जो एरिया है इसको हम कहते हैं सिस्टली। इसके दरमियान जो मरमर आएगा वो क्या कहलाएगा? सिस्टोलिक मरमर। ठीक है। एओर्टिक स्टेनोसिस से क्या मुराद है कि आपका जो वेंट्रिकल है इससे जो एओर्टा बाहर की तरफ निकल रही है ये स्टेनोज्ड है। समझ लगे नहीं? अब हार्ट जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो आपके इस वेल्व से जब ब्लड पास करेगा तो मुश्किल से पास करेगा, तो कॉन्ट्रैक्शन के वक्त आपको मरमर सुनाई देगा। ठीक है। तो एएस का मरमर कैसा होता है? क्रिसेंडो डी क्रिसेंडो इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर। इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर, तो आपने लफ्ज़ याद रखना है, इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर। और आपको याद होगा कि S1 और S2 कैसे प्रोड्यूस होती है? S1 प्रोड्यूस होती है माइट्रल और ट्राइकस्पिड के क्लोजर की वजह से, और S1 प्रोड्यूस होती है पल्मोनरी और एओर्टिक के। अगर एओर्टिक जो है वो वेल्व स्टेनोज हो तो S2 को क्या हो जाएगा? S2 सॉफ्ट हो जाती है। इसके अंदर आप लोगों ने याद रखना है कि S2 जो होती है वो सॉफ्ट होती है। ठीक है। अच्छा, चूँकि आपकी करोटिड आपकी गर्दन की तरफ होती है तो ये ब्लड फ्लो होके गर्दन की तरफ जाता है, तो ये मरमर भी आपकी नेक की तरफ रेडिएट होता है। ठीक है, नेक की तरफ रेडिएट होता है, या क्रोटिड की कहते हैं क्रोटिड की तरफ रेडिएट होता है। समझेगा नहीं? तो एएस का सिनेरियो आप लोगों को आएगा कि पेशेंट है, ओल्ड एज है, आपके पास प्रेजेंट हुआ है शॉर्टनेस ब्रेथ, चेस्ट पेन, डिस्निया के साथ या सिंकपी के साथ, और एग्जामिनेशन पे उसकी जो पल्स है वो लो वॉल्यूम है। जब स्टेनोज्ड वेल्व से ब्लड निकलेगा तो कम ब्लड निकलेगा, तो पल्स का वॉल्यूम कैसा हो जाएगा? लो वॉल्यूम पल्स हो जाएगा। इसको कहते हैं स्लो राइजिंग पल्स। इसको कहते हैं स्लो राइजिंग पल्स। ठीक है। स्लो राइजिंग पल्स है, और ऑस्कल्टेशन पे सिस्टोलिक इजेक्शन इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर है। S2 सॉफ्ट है, और जो मरमर है नेक की तरफ रेडिएट हो रहा है। ठीक है। तो डायग्नोसिस इज एओर्टिक स्टेनोसिस। अगर पेशेंट को ये वाली कंप्लेंट्स हो, अंजाइना हो, डिस्निया हो या सिंकपी होना शुरू हो जाए, तो ये एक इंडिकेशन होती है कि अब उसका वेल्व इतना ज़्यादा तंग हो गया है कि उसको रिप्लेस कर देना चाहिए। उसको रिप्लेस कर देना चाहिए। जब भी पेशेंट एओर्टिक स्टेनोसिस का पेशेंट सिम्टमेटिक होगा, उसको आपने हमेशा रिप्लेसमेंट के लिए भेजना है। अच्छा, एओर्टिक स्टेनोसिस की दो वजूहत हो सकती हैं। यंगर एज में एओर्टिक स्टेनोसिस होती है बाइकस्पिड एओर्टिक वाल्व की वजह से। नॉर्मली जो एओर्टिक वाल्व होता है उसके 3 कस्प होते हैं, लेकिन जो यंग एज में स्टेनोसिस होगा उसकी रीज़न होगी बाइकस्पिड एओर्टिक वाल्व। और ओल्डर एज में मेन वजह होती है कैल्सिफिकेशन। ये दोनों एमसीक्यूज आते होते हैं। यंग पेशेंट आपको एएस के साथ आ गया तो डायग्नोसिस इज बाइकस्पिड एओर्टिक वाल्व, और ओल्ड एज में वैसे ही कैल्सिफिकेशन हो जाती है वेल्व की। कैल्सिफिकेशन की वजह से वेल्व स्टेनोज हो जाता है। ठीक है। तो एएस जो है सबसे कॉमन मरमर है, कॉमन वेल्व लीजन है, जो कि इंग्लैंड और अमेरिका के अंदर ज़्यादा पाई जाती है। हमारे मुल्क में भी बहुत ज़्यादा कॉमन है, लेकिन हमारे मुल्क में चूँकि रोमेटिक हार्ट डिजीज़ ज़्यादा है, इस वजह से MS MR ज़्यादा हमें सुनाई देते हैं, ज़्यादा हमें मिलते हैं। अच्छा, फिर आते हैं माइट्रल रिगर्जिटेशन। माइट्रल रिगर्जिटेशन से क्या मुराद है कि एट्रिया और वेंट्रिकल के दरमियान जो माइट्रल वेल्व है वो इनकम्पिटेंट हो गया। तो वही कम्पिटेंट होगा तो क्या होगा? वेंट्रिकल से ब्लड वापस पुश होगा एट्रियम की तरफ। समझ गया नहीं? तो इसमें भी जो आपका मरमर सुनाई देगा वो S1 S2 के दरमियान सुनाई देगा। अब इसमें और एओर्टिक स्टेनोसिस के मरमर में क्या डिफरेंस है? इसमें माइट्रल वेल्व में हार्ट साउंड कौन सी वाली इन्वॉल्व होगी? माइट्रल वेल्व से कौन सी साउंड प्रोड्यूस होती है? S1। तो S1 इसके अंदर सॉफ्ट होगी। इसके अंदर कौन सी सॉफ्ट थी? S2 सॉफ्ट थी एओर्टिक स्टेनोसिस के अंदर, जबकि माइट्रल वेल्व में S1 सॉफ्ट होती है। अच्छा, जैसा कि मैंने आपको पहले कहा कि जब एट्रिया और वेंट्रिकल में रिगर्जिटेशन होगी तो वेंट्रिकल के अंदर ब्लड ज़्यादा हो जाएगा। जब ब्लड ज़्यादा होगा तो स्ट्रोक वॉल्यूम में इंक्रीज़ होगा, तो पल्स कैसी होगी?
हाई वॉल्यूम पल्स होगी। तो ये लफ्ज़ याद रखना है, जब हम लोग क्लिनिकल एग्जामिनेशन कर रहे होते हैं पेशेंट का, अगर हमें वॉल्यूम पल्स का वॉल्यूम इंक्रीज मिले, ये शो करता है कि पेशेंट को क्या है, रीगजिटेशन का मरमर है। अगर पल्स का वॉल्यूम डिक्रीज मिले तो हमारे जहन में आ जाता है कि स्टेनोसिस का मरमर है। ठीक है। हाई हॉलो सिस्टोलिक हाई पिच्ड ब्लोइंग मरमर होता है, मैक्सिमम सुनाई देता है मार्टल एरिया के ऊपर, और अगर ट्राइकस्पिड एरिया पे सुनाई दे रहा हो तो ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन का मरमर होता है। एम आर टी आर दोनों के अंदर एक जैसी फाइंडिंग्स होती हैं, फ़र्क सिर्फ होता है कि एम आर का मरमर आपकी एक्जिला की तरफ रेडिएट होता है, जबकि ट्राइकस्पिड का मरमर नीचे की तरफ रेडिएट होता है। आप ट्राइकस्पिड की अगर आप लोकेशन देखें तो ये ट्राइकस्पिड की लोकेशन है। ट्राइकस्पिड का जो मरमर है वो ऐसे नीचे की तरफ रेडिएट होता है, जबकि जो माइटर का मरमर है वो ऐसे आपकी एक्जिला की तरफ रेडिएट होता है। ठीक है। ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन के साथ पेशेंट को यूजली उसका हार्ट एनलार्ज हो जाता है, हार्ट एनलार्ज होने के साथ उसकी जेवीपी रेज होती है और उसका लिवर टेंडर और एनलार्ज हो जाता है। पेटोमेगैली विद टेंडरनेस होती है ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन के साथ। तो ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन अकेली नहीं आती, उसके साथ आपकी जेवीपी रेस्ड और पल्सटाइल हेपेटोमेगैली होती है, पल्सटाइल टेंडर हेपेटोमेगैली होती है। जबकि एमआर के साथ, एमआर बड़ा कॉमन है। एमआर की रीज़न क्या क्या हो सकती है, एक तो रूमेटिक हार्ट डिजीज़, और दूसरा जितने भी वेल्व्स हैं, अगर आपको वेल्व की एनाटमी याद हो तो वेल्व आपकी जो जुड़े होते हैं कोडा टेंडिनी के साथ जुड़े होते हैं। और वेल्व पे गौर करें तो ये वेल्व है, वेल्व जो नीचे जुड़ा हुआ है कोडा टेंडिनी के साथ जुड़ा हुआ है। ठीक है। अगर पेशेंट को एमआई होगा तो क्या होगा, वाल वीक होगी, वाल वीक होने के साथ ही क्या हो जाएगा उसका, ये कोडा टेंडिनी रप्चर होंगे। कोडा टेंडिनी रप्चर होने की वजह से क्या होगा, वेल्व इनकॉम्पिटेंट हो जाएगा। समझ गया नहीं। अच्छा, रूमेटिक हार्ट डिजीज़ और इस्कीमिक हार्ट डिजीज़, या अगर आपका हार्ट जो है पूरा डायलेट हो जाए, हार्ट डायलेट हो जाएगा तो आपके कस जो है ना पूरी तरह बंद नहीं हो पाएंगे, बंद नहीं हो पाएंगे तो एट्रिया से वेंट्रिकल में रिगर्जिटेशन स्टार्ट हो जाएगी। अब लोगों को एमआर की काजेज़ पता चल गई। नंबर 1 काजेज़ रूमेटिक हार्ट डिजीज़, नंबर 2 इस्कीमिक हार्ट डिजीज़, नंबर 3 आपकी एलवी की डायलिटेशन। ठीक है। ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन की भी यही काजेज़ है मेनली, लेकिन ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन में एक चीज़ एक्स्ट्रा ऐड हो जाती है कि जो होते हैं ना आईवी ड्रग अब्यूज़र्स, उनके अंदर वेन्स में ब्लड जाता, वेन्स के थ्रू इन्फेक्शन जाता है राइट साइड ऑफ द हार्ट पे, तो ट्राइकस्पिड आपकी राइट साइड ऑफ द हार्ट पे आता है, तो उनको राइट साइड इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस होता है, उसके साथ ही उनको टीआरपी हो जाता है। ठीक है। अच्छा, फिर एक मशहूर ज़माना सवाल आता है माइट्रल प्रोलैप्स का। माइट्रल प्रोलैप्स के साथ अपने लोगों ने लफ्ज़ याद रखना है, मिड सिस्टोलिक क्लिक, मिड सिस्टोलिक क्लिक। इसके अंदर जो सिस्टोलिक मरमर है वो बड़ा मुश्किल से सुनाई देता है, हल्का से सुनाई देता है विद क्लिक। ठीक है। जैसे घड़ी की टिक टिक होती है वैसी क्लिक सुनाई देती है और साथ ही छोटा सा मरमर सुनाई देता है। एमएस और एएस का मरमर बड़ा वाज़ेह सुनाई दे रहा होता है। एमएस एमआर एएस का मरमर बड़ा वाज़ेह सुनाई देता है, जबकि आपका जो माइट्रल प्रोलैप्स का जो मरमर है वो बड़ा थोड़ा सा सुनाई देता है। ठीक है। अच्छा, माइट्रल प्रोलैप्स किन किन पेशेंट्स में हो सकता है, जिनके अंदर कोई कनेक्टिव टिश्यू डिजीज़ हो, लाइक मार्फन सेलर सिंड्रोम, रूमेटिक हार्ट डिजीज़, और आपके जो लीफलेट्स हैं ये कोडा टेम्पने के साथ जुड़े हुए हैं आपकी हार्ट की दीवार के साथ, इनका रप्चर होगा तो क्या होगा, वेल्व इनकम्पिटेंट हो जाएगा। ठीक है। माइट्रल प्रोलैप्स और रिगर्जिटेशन में फ़र्क आप लोगों ने याद रखना है मिड सिस्टोलिक क्लिक का। क्या अगर आपको सिनेरियो में मिड सिस्टोलिक क्लिक दी गई है, दैट इज़ ए गिव ए डायग्नोसिस फॉर एमवीपी। अच्छा, फिर ये कंजेनिटल डिफेक्ट वीएसटी, वीएसटी के साथ आप लोगों ने याद रखनी है थ्रिल।
एग्जामिनेशन के ऊपर इसकी थ्रिल बहुत वाज़ेह सुनाई देती है। VST, MR और TR ये तीनों करवाते हैं पैन सिस्टोलिक मेंबर या हालो सिस्टोलिक मेंबर। ठीक है, हालो सिस्टोलिक मेंबर जो कि आपके सुनाई देता है मैक्सिमम ट्राइकस्पिड एरिया पे। ठीक है, अगर डिफेक्ट बड़ा होगा मरमर थोड़ा सुनाई देगा, डिफेक्ट छोटा होगा मरमर ज़्यादा सुनाई देगा। ठीक है, हम लोग एग्जामिनेशन पे जब देखते हैं ना पेशेंट को, मरमर को टाइम करते होते हैं। सिस्टोलिक मरमर है तो उसकी क्या काजेज़ हैं, AS, MR, DR, माइट्रल प्रोलैप्स और VST। अब आपने इनकी लोकेशन के मुताबिक उसको याद करना है। अगर नेक को रेडिएट हो रहा है तो AS है, एक्जिला को रेडिएट हो रहा है तो MR है, आपकी एपिगैस्ट्रियम को रेडिएट हो रहा है तो TR है, और आप अक्रॉस दी स्टर्नम है तो VST है, और आपको थ्रिल्स पेल्पेट हो रही है तो VST है। ठीक है, इन सब के अंदर सिस्टोलिक मरमर होता है। अच्छा, अब आ जाता है डायस्टोलिक मरमर। डायस्टोलिक मरमर मेनली दो हैं, AR और MS। तो एओर्टिक रिगर्जिटेशन जो है, एओर्टिक रिगर्जिटेशन से क्या मुराद है, आपका हार्ट है और आपका एओर्टा यहाँ से निकला। अब हार्ट ने ब्लड पुश किया एओर्टा के अंदर, एओर्टिक वेल्व इनकम्पिटेंट है तो ब्लड वापस पुश हो जाएगा, तो आपके वेंट्रिकल में ब्लड ज़्यादा हो जाएगा। जब ब्लड ज़्यादा होगा तो आपकी पल्स का वॉल्यूम कैसा हो जाएगा, हाई वॉल्यूम पल्स होगी। ठीक है, तो डायस्टली के अंदर जब ब्लड वापस आता है उसको हम कहते हैं एओर्टिक रिगर्जिटेशन। तो भैया इस वजह से डायस्टली के अंदर इसका मरमर ज़्यादा सुनाई देता है, इसको हम कहते हैं डी क्रिसेंडो मरमर। सिस्टली का जो एओर्टिक स्टेनोसिस का मरमर होता है वो क्रिसेंडो डी क्रिसेंडो है, जबकि जो AR का मरमर है उसको कहते हैं डी क्रिसेंडो मरमर। ठीक है, ये ज़्यादा सुनाई देता है हमें लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर के ऊपर और बेस ऑफ द हार्ट के ऊपर। बेस ऑफ द हार्ट से क्या मुराद है, हार्ट को हम लोग ऐसे एक ट्राइंगल के तौर पे लेते हैं। इस एरिया को हम कहते हैं एपिक्स ऑफ द हार्ट और इस एरिया को कहते हैं हम बेस ऑफ द हार्ट। ठीक है, इस एरिया को हम क्या कहते हैं, एपिक्स ऑफ द हार्ट, और इसको एरिया को कहते हैं बेस ऑफ द हार्ट। अब अगर आपको कहा जाए एग्जामिन द बेस ऑफ द हार्ट, तो बेस ऑफ द हार्ट से क्या मुराद है, आपने इन एओर्टिक और पल्मोनरी वेल्व्स को एग्जामिनेशन करना है। और आपको कहा जाए एपेक्स का मुआयना करें तो इसका मतलब माइट्रल का एग्जामिनेशन आपने करना है। ठीक है, अच्छा जी। अच्छा, AR के साथ आप लोगों को बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते होते हैं कि AR की जो एसोसिएशंस है ना वो बहुत ज़्यादा हैं। मीन्स बाइकस्पिड एओर्टिक वाल्व के साथ, एंडोकार्डिटिस के साथ, एओर्टिक रूट डायलेटेशन के साथ, रूमेटिक फीवर के साथ। ठीक है, एनिकोलोजिक स्पॉन्डिलाइटिस के साथ इसकी एसोसिएशन है। आपकी जो कोलेजन डिसऑर्डर्स हैं लाइक एलर्स सिंड्रोम, सूडोजेंथोमा इलास्टिकम, इन सब के साथ AR की बड़ी इंपॉर्टेंट एसोसिएशन है। ठीक है, आपकी जो डिजीज़ हैं कनेक्टिव टिश्यू डिजीज़ लाइक रूमेटॉइड आर्थराइटिस, सिस्टेमिक स्क्लेरोसिस, इन सब के साथ पेशेंट को AR हो सकता है। ठीक है, तो AR अपने पहचानना कैसे है, हाई वॉल्यूम बाउंडिंग पल्स होगी, पल्स प्रेशर पे उसका पल्स प्रेशर इंक्रीज होगा, और मरमर उसका डायस्टोलिक होगा जो कि डी क्रेसेंडो होगा, ब्लोइंग इन करैक्टर। ठीक है, अच्छा, पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो कॉमन मरमर हमें सुनाई जाता है, जो वेल्व एब्नॉर्मलिटी मिलती है, वो है माइट्रल स्टेनोसिस। माइट्रल स्टेनोसिस क्यों हमारे मुल्क में ज़्यादा है कि हमारे मुल्क में रोमेटिक हार्ट डिजीज़ बहुत ज़्यादा है। MS जो है, इन्होंने आखिर में इस वजह से लिखा हुआ है कि MS बाहर के मुल्कों में बहुत कम होता है, लेकिन आप लोग पंजाब कार्डियोलॉजी, गुलाब देवी हॉस्पिटल या किसी भी कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल जाएं तो आपको जिस वेल्व एब्नॉर्मलिटी के सबसे ज़्यादा केसेस मिलेंगे वो होगा माइट्रल स्टेनोसिस। माइट्रल स्टेनोसिस बेसिकली क्या है, एट्रिया और वेंट्रिकल के दरमियान जो वेल्व है माइट्रल, उसकी स्टेनोसिस है। इसमें आप लोगों ने याद रखना है MDM, मिड डायस्टोलिक मरमर, रंबलिंग मिड डायस्टोलिक मरमर विद ओपनिंग स्नैप। अगर पेशेंट को एट्रियल फिब्रिलेशन हो तो ये ओपनिंग स्नैप सुनाई नहीं देती। बास का स्नैरियो हो जाता है कि पेशेंट को एट्रियल फिब्रिलेशन है तो भी बच्चे उसमें ना एट्रियल फिब्रिलेशन के साथ ओपनिंग स्नैप बोल रहे होते हैं। तो इसमें जब एट्रियल फिब्रिलेशन हो तो इसका मतलब है कि हाँ, एट्रिया जो है वो कॉन्ट्रैक्ट कर ही नहीं रहा, एट्रिया जस्ट कांप रहा है, तो उसके अंदर आप लोगों को ओपनिंग स्नैप नहीं सुनाई देगी।
एक चीज़ याद रखनी है कि एट्रियल फिब्रिलेशन के साथ नो ओपनिंग स्नैप। ठीक है। अच्छा, जब आपकी ये हमने हार्ट का जो सर्कल पढ़ा था, रैपिड फिलिंग और लेट फिलिंग वाला, इसमें ये वाला पोर्शन है लेट फिलिंग वाला, ये एट्रिया की कॉन्ट्रैक्शन की वजह से है। जब वेल्व स्टीनोज हो जाएगा तो क्या होगा, एट्रिया को बहुत ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा ब्लड को कॉन्ट्रैक्ट करके बाहर निकालने पे। तो एट्रिया को जब जोर लगाना पड़ेगा तो एट्रिया के साइज़ में क्या हो जाएगा, एट्रिया का साइज़ इंक्रीज़ हो जाएगा। इस वजह से जो आपकी एट्रियल फिब्रिलेशन है वो आपकी माइट्रल स्टेनोसिस के साथ बहुत ज़्यादा एसोसिएट होती है। नॉर्मल एट्रिया का साइज़ अगर इतना है और अगर वो इतना ज़्यादा हो जाए तो क्या होगा, हार्ट के करंट को इतना ज़्यादा लंबा सफ़र तय करना पड़ेगा। इस वजह से एमएस जो है वो एट्रियल फिब्रिलेशन की सबसे इम्पोर्टेंट काज है। इस वजह से जो हम लोग ओपनिंग स्नैप की बात कर रहा हूँ एट्रियल फिब्रिलेशन के साथ, वो एट्रियल फिब्रिलेशन अगर एमएस के साथ एसोसिएटेड हो तो हम लोग ओपनिंग स्नैप का लफ्ज़ नहीं बोलेंगे एग्जामिनेशन में। ठीक है। हर हर वेल्वुलर हार्ट डिजीज़ एंड पे पल्मोनरी कंजेशन और हाइपरटेंशन करवा देती है। समझ गए नहीं। अच्छा, एट्रियल फिब्रिलेशन के साथ मैंने आप लोगों को एनाटमी दिखाई थी इसी तस्वीर के अंदर कल, तो हम लोग एनाटमी पढ़ रहे थे। सीटी स्कैन के ऊपर हमने एट्रिया देखा था। एलए जो है ना, लेफ्ट एट्रियम, वो मोस्ट पोस्टीरियर पार्ट होता है हार्ट का। जब एलए इलाज होगा तो पोस्टीरियरली वो कंप्रेस करेगा। ये वाली पिक्चर हमने देखी थी। मोस्ट पोस्टीरियरली अगर पेशेंट की रीकनलेंजन नर्व को कंप्रेस करता है उसको कहते हैं ऑर्टनर सिंड्रोम। और पीछे इसोवेगस को कंप्रेस करेगा तो पेशेंट को क्या होगा, डिस्फेजिया। ये आप लोगों को ऑर्टनर सिंड्रोम का क्वेश्चन आ जाता होता है कि पेशेंट को हॉर्सनेस ऑफ वॉइस है और हार्ट के अंदर मरमर सुनाई दे रहा है, तो मोस्ट लाइकली कौन सी रीजन होगी उसको, माइट्रल स्टेनोसिस। ठीक है। अच्छा, हमारा आखिरी छोटा सा टॉपिक आज का वो है कि हार्ट का एक्शन पोटेंशियल। हार्ट का एक्शन पोटेंशियल आप लोगों ने इससे याद रखना है कि जो हार्ट के जो सारे मसल्स हैं ना, उनका इतना याद रखना है कि आपस में इंटरकलेटेड होते हैं। इंटरकलेटेड से क्या मुराद है, आपस में जुड़े हुए होते हैं। लेकिन इसके यानी कि अगर हार्ट के एक मसल के अंदर करंट आया है तो सारे हार्ट के अंदर फैल जाएगा। ठीक है। लेकिन अल्लाह ताला ने हार्ट के अंदर वायरिंग रखी हुई है, एस ए नोड, ए वी नोड और परकिंजे फाइबर्स। वो पता नहीं इस वायरिंग का, ये स्पेशलाइज्ड फाइबर्स हैं जिनके अंदर करंट जो है वो ज़्यादा रैपिडली पास होता है। हाल दो पूरे हार्ट के अंदर, पूरे हार्ट का हर हिस्सा जो है वो आपका पेस मेकर बन सकता है, लेकिन अल्लाह ताला ने बनाया हुआ है ऐसे नोड को। ठीक है। अच्छा, जब हार्ट के अंदर करंट फैलता है तो उसकी 5 स्टेजेस होती हैं, फेजेस कह सकते हैं, स्टेज कह सकते हैं। फेज़ 0 टू लेके फेज़ 4 तक। फेज़ 0 क्या होती है, इसमें कहते हैं रैपिड अप स्ट्रोक। रैपिड अप स्ट्रोक ये किस वजह से होती है, सोडियम के अंदर आने की वजह से। रैपिड अप स्ट्रोक सोडियम के अंदर आने की वजह से। फिर आती है इनिशियल रीपोलराइजेशन, ये किस वजह से होती है, पोटेशियम की ई फ्लक्स की वजह से, पोटेशियम के बाहर जाने की वजह से। ठीक है। फिर आती है प्लेटो फेज, फेज 2, इसमें कहते हैं प्लेटो फेज। प्लेटो फेज किस वजह से होती है, कैल्शियम के अंदर आने की वजह से। ये वो फेज है जो कि दूसरे एक्शन पोटेंशियल से, मसल से, नर्व से इसको डिफ्रेंशिएट करती है। ठीक है। इसके बाकी जो एक्शन पोटेंशियल होते हैं उनके अंदर प्लेटो फेज नहीं होती। हार्ट के एक्शन पोटेंशियल के अंदर प्लेटो फेज होती है। ठीक है। प्लेटो फेज के अंदर क्या चीज़ आती है, कैल्शियम अंदर आती है। ये कैल्शियम क्या काम करती है, ये बाइंड करती है सार्कोप्लाज्म रेटिकुलम के साथ और मायोसाइट की कॉन्ट्रैक्शन करवाती है। अच्छा, फिर आती है डीपोलराइजेशन। डीपोलराइजेशन 2 तरह की होती है, रैपिड और स्लो। रैपिड डीपोलराइजेशन क्या होती है, पोटेशियम के ई फ्लक्स की वजह से। फेज 3 पोटेशियम रैपिडली बाहर निकलेगा तो डीपोलराइजेशन हो जाएगी। ठीक है। अच्छा, फेज 4 क्या चीज़ होती है, पेशेंट जो है पेशेंट कह रहा हूँ, हार्ट का अपना रेस्टिंग पोटेंशियल फेज 4 है। समझ गए नहीं।
इसमें जो याद रखने वाली चीज़ें हैं 0 1 2 3, आपको पता हो फेज़ 0 है वो किस चीज़ के साथ एसोसिएटेड है। ये कलर के हिसाब से बड़ा खूबसूरती ये से इसको एक्सप्लेन किया हुआ है कि फेज़ 0 जो है रैपिड अपस्ट्रोक वो किस वजह से है, सोडियम की वजह से। इनिशियल रिपोलराइजेशन पोटेशियम की वजह से, प्लेटू फेज कैल्शियम की वजह से, और रिपोलराइजेशन पोटेशियम की वजह से। सोडियम, पोटेशियम और कैल्शियम। अब आप लोगों को इसके साथ ये चीज़ भी याद रख लेनी चाहिए, जब किसी पेशेंट को हाइपरकलीमिया हो जाए तो क्या होगा। उसका जो हार्ट का मसल है वो हाइपर एक्साइटेबल हो जाएगा। इस वजह से जब किसी पेशेंट को हाइपरकलीमिया हो जाए तो पहले उसको कैल्शियम ग्लूकोनेट देते हैं, कैल्शियम ग्लूकोनेट देते हैं। ठीक है, कैल्शियम ग्लूकोनेट देने का मकसद क्या होता है, ये जो एक्शन पोटेंशियल है इसकी हाइपर एक्साइटेबिलिटी को कम करना। समझिए नहीं, ये एमसीक्यूज भी आता होता है कि आपका हार्ट के अंदर जो है हाइपरकलीमिया के साथ अपने कैल्शियम को कौन सी दवाई सबसे पहले देनी है। अच्छा जी, स्केलेटल मसल से क्या क्या चीज़ें डिफरेंट हैं। कार्डिक मसल का एक्शन पोटेंशियल हैज़ ए प्लेटू फेस ड्यू टू कैल्शियम रिफ्लक्स एंड पोटेशियम रिफ्लक्स। कार्डिक मसल के साथ कैल्शियम जो है वो बाइंड होती है सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ, और कार्डिक मायोसाइट्स सारे के सारे क्या हैं, गैप जंक्शन की वजह से आपस के अंदर कनेक्टेड हैं। ये जो 3 पॉइंट्स हैं ये डिफ्रेंशिएट करते हैं हार्ट को उसके साथ, दूसरे मसल्स के साथ। ठीक है। अच्छा, जो आपका एस नोड और एवी नोड है उसका जो एक्शन पोटेंशियल है थोड़ा सा इससे डिफरेंट होता है ऊपर वाले पोर्शन से। क्या डिफरेंस होता है कि उसके अंदर फेज़ 2 और फेज़ 1 और 2 नहीं होते। मीन्स के अंदर रैपिड अपस्ट्रोक और आपकी जो इनिशियल रिपोलराइजेशन नहीं होती, इसमें फेज़ 0 3 और 4 होती है। फेज़ 0 जो है वो किस वजह से है, कैल्शियम चैनल्स की वजह से, और फेज़ 3 जो है वो रिपोलराइजेशन की वजह से, और फेज़ 4 जो है वो पोटेशियम की वजह से, डिपोलराइजेशन की वजह से। और इसमें आप लोगों ने लफ्ज़ याद रखना है फनी करंट, फनी चैनल्स। ये क्या काम करते हैं, सोडियम पोटेशियम को स्लोली इनवर्ड मूव करवाते हैं। ठीक है। अच्छा, अब एस नोड जो है ये आपका हार्ट का मेन बॉस है। एस नोड के ऊपर जो जो चीज़ें एक्ट कर रही होंगी वो हार्ट रेट या ज़्यादा करेंगी या कम करेंगी। समझ गए नहीं। आपकी जो एस्ट्रोक्लिन और एडिनोसिन है ये डायस्टोलिक डिपोजिशन कम करती है, इससे हार्ट रेट कम हो जाता है। जबकि जो कैटेकोलामीन है डिपोजिशन ज़्यादा करती है तो हार्ट रेट ज़्यादा हो जाता है। ठीक है। आज के लिए इतना काफ़ी है।